A very good evening to all the dignitaries who have joined for today's lecture. Today is 40th lecture under the single lecture series arranged by Academy of Rognidan. And for today's lecture, we have a very young and dynamic speaker, Dr. Ila Tanda, ma'am. Ma'am is currently working as associate professor at Uttarakhand Ayurved University, and ma'am has completed her undergraduation from JS Ayurved Mahavidyalaya Nadiad. Then she acquired her MD degree from IPGT and RA Jamnagar. Ma'am has also completed her PhD from IPGT and RA Jamnagar. Totally, ma'am has teaching experience of 10 years, and till now ma'am has published 25 research articles and two book chapters also. Ma'am has published ma'am have published two books. One is Aam, the key element in pathogenesis, and second book is published as Chittavasad vis-a-vis, that is depression. Main area of interest is ma'am has, that is mental health and medical education technology and lifestyle disorders. So we are very glad to have Dr. Ila Tanda, ma'am, because at such tender age, ma'am have acquired such accolades in the field of Ayurveda, particularly in Rognidan also. So I request Dr. Ila Tanda, ma'am, to have her views on multimedia immersion and mental health. So I request ma'am to start her lecture. Thank you so much, Dr. Ganesh, for introducing me. Before starting presentation, I think we have missed Dhanvantari Vandana. So I'll start with Dhanvantari Vandana. Namami Dhanvantari Madidevam Sura Surair Vandita Pada Padmam Lokair Jararubhaya Mrityunasham Dhataramisham Vibhaushadina Jambyoma Vatavani Varimatnim Pancha Prapancha Atmata Deha Bhajam Santapa Sampata Jarajvarantakam Namami Dhanvantari Madidevam Navina Neelamutta Kantikantam Shantam Harair Dvadasha Makhya Murtim Purtim Shatanam Sumano Rathana Namami Dhanvantari Madidevam Namami Dhanvantari Madidevam Namami Dhanvantari Madidevam. Good evening, everyone. Myself, Dr. Ila Tanda. The topic which I have chosen for today's presentation is multimedia immersion and mental health. But before moving to the actual part of my presentation, I would like to ask you all some few questions. And these questions are, it's more like a self-reflection that how we are shifting to the very bad lifestyle. I would like to ask you all, how many of you feel that you are psychologically completely healthy? Difficult hai is question ka answer dena. Next question pe move karte hain. How many of you use smartphones? To humme se sare log smartphone use karte hain. Correct?
How many of you keep mobile with you while sleeping? तो हम में से मैक्सिमम लोग ऐसे हैं कि जो रात को सोते वक्त भी अपना मोबाइल जो है स्मार्टफोन है वो पिलो के पास रख के ही सोते हैं. How many of you regularly check WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter? तो ये भी हम सब लोग रेगुलर बेसिस पे यूज करते हैं. अच्छा, एक क्वेश्चन कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो एक्सेप्ट करते हैं कि आप स्मार्टफोन एडिक्टेड हो? अगर आप नहीं कर रहे हो तो थोड़ा यस मैक्सिमम लोग या मैक्सिमम लोग स्मार्टफोन एडिक्टेड लोग लेकिन एग्री कोई करेगा नहीं. हाँ, नोबडी वही एग्री कोई करेगा नहीं मैम. कोई एग्री नहीं करेगा तो उसके लिए एक केस सिनेरियो में आपको एक सिनेरियो देती हूँ जिसमें आप अपने आप को इमेजिन करके देखिए और इस चीज का आंसर आपको अपने आप को ही देना है. हम सबके आगे एक्सेप्ट करने में थोड़ा सा हेजिटेट करते हैं क्योंकि ये एडिक्शन ऐसा ही है जैसे अल्कोहलिक होता है और स्मोकर होता है. अगर आप उनको पूछोगे, आप उनको बोलोगे कि आप एडिक्टेड हो तो दे विल नेवर एक्सेप्ट. वो ऐसा सोचते हैं कि हम जब चाहे तब इस चीज को क्विट कर सकते हैं, लेकिन अगर वो क्विट करना भी चाहे तो वो इतना इजी उन लोगों के लिए नहीं होता है. ये स्मार्टफोन एडिक्शन भी कुछ ऐसा ही बनते जा रहा है. आप एक सिनारियो में अपने आप को इमेजिन करो. सपोज करो कि आपको एक वेल वेंटिलेटेड नेचर से कनेक्टेड रूम में 24 आवर्स के लिए विदाउट स्मार्टफोन लॉक कर दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है कि आपको अपने आप के साथ रहना है. तो आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो कंफर्टेबली अपने आप के साथ 24 आवर्स स्पेंड कर सकते हैं? अगर आपको लगता है कि आप स्पेंड कर सकते हो टाइम, तो इसका मतलब कि आप साइकोलॉजिकली हेल्दी हो, आप स्मार्टफोन एडिक्टेड एटलीस्ट नहीं हो. लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं, आप अनकंफर्टेबल फील करोगे, आपको पता नहीं चलेगा कि आप क्या करो, तो इट्स एन अलार्मिंग साइन. एक अलार्मिंग साइन है, आपको समझ जाना चाहिए कि आपको अपनी साइकोलॉजी हेल्थ की तरफ अटेंशन पे करने की जरूरत है. कुछ स्टडीज, इन 11 स्टडीज वी फाउंड दैट पार्टिसिपेंट्स टिपिकली डिड नॉट एंजॉय स्पेंडिंग इवन 6 to 15 मिनट्स इन अ रूम बाय देमसेल्व्स विद नथिंग टू डू बट थिंक. कुछ लोग तो ऐसे थे, दे प्रिफर्ड टू एडमिनिस्टर इलेक्ट्रिक शॉक टू देमसेल्व्स instead of being left alone with their thoughts. वो अपने thoughts से इतने परेशान है कि उनको electric shock लेना मंजूर है, लेकिन अपने आप के साथ एक कमरे में बंद रहना बिल्कुल भी मंजूर नहीं है. तो मतलब ये क्या condition में, कि किस condition की तरफ हम lead कर रहे हैं? Most of people वो क्या prefer करते हैं, it's better to do something rather than doing nothing. फिर वो समथिंग चाहे ही कुछ नेगेटिव क्यों ना हो, उसकी अपनी साइकोलॉजी पे, अपने ब्रेन पे कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट ही क्यों ना पड़ रहा. रिसर्च डेटा सजेस्ट करते हैं कि एन एवरेज यूजर ऑफ स्मार्टफोन चेक्स देयर सेलफोन एटलीस्ट 100 टाइम्स अ डे. एन एवरेज यूजर ऑफ स्मार्टफोन यूजेस इट फॉर एटलीस्ट 2 to 3 आवर्स अ डे एंड मोस्ट ऑफ द टाइम किल्ड इज इन यूजिंग सोशल मीडिया. मोस्ट ऑफ टाइम जो हमारा किल करता है वो क्या है, सोशल मीडिया. चलो स्मार्टफोन एडिक्शन को हम एक तरफ रखते हैं, हम कुछ और क्वेश्चंस अपने आप से पूछते हैं. क्या हम रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं? अगर हाँ करते हैं तो कितने मिनट के लिए? तो आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो बोलेंगे 10 मिनट के लिए, कुछ लोग बोलेंगे 30 मिनट्स के लिए, कुछ लोग बोलेंगे कभी 15 मिनट कभी 30 मिनट as the time permits. हम बहाना क्या देते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं है. अगर हमारे पास स्मार्टफोन पे सोशल मीडिया चेक करने के लिए 1 to 2 घंटे हैं, तो क्या एक्सरसाइज करने के लिए 30 to 45 मिनट्स हम अपने आप के लिए नहीं निकाल सकते हैं? ऑब्वियसली निकाल सकते हैं, लेकिन हम इतने एफर्ट्स लेना नहीं चाहते. रिसर्च डेटा सजेस्ट करता है कि अगर एक्सरसाइज का आपको मेंटल हेल्थ पे ऑन अ कॉग्निटिव लेवल
ऑप्टिमम बेनिफिट लेना है देन द सेशन ऑफ एक्सरसाइज शुड बी 30 to 45 minutes लॉन्ग। हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो डेली बेसिस पे स्ट्रेस रिलीविंग टेक्निक्स जो है लाइक मेडिटेशन प्राणायाम ब्रीदिंग टेक्निक्स हम फॉलो करते हैं? शायद बहुत रेयर लोग ऐसे होंगे जो ये टेक्निक्स फॉलो करते हैं, जबकि ये स्ट्रेस रिलीविंग स्ट्रेस कॉपिंग स्ट्रेटजीज जो है वो 21st century की सबसे बड़ी जरूरत है। बिकॉज द मैन ऑफ 21st century इज ब्रीदिंग अंडर वेरियस स्ट्रेस एंड स्ट्रेन, थ्रोट कटिंग कॉम्पिटिशन ऑफ मॉडर्नाइजेशन, उसमें अगर आपको सर्वाइव करना है तो आपको ये कॉपिंग स्ट्रेटजीज को अपनी लाइफस्टाइल का एक पार्ट बनाना ही पड़ेगा, वरना आपको नहीं पता कि आप कहाँ जाके एंड करोगे। हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो रिक्रिएशनल एक्टिविटीज में अपने आप को एंगेज करते हैं? रिक्रिएशनल एक्टिविटीज वो है जो आपको क्रिएटिव बनाती है, समथिंग विच यू लव टू डू। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको गाना पसंद है, कुछ लोगों को डांसिंग पसंद है, कुछ लोगों को इंस्ट्रूमेंट प्ले करना अच्छा लगता है, कुछ लोगों की हॉबी होती है ड्राइंग आर्ट, कुछ लोगों को नेचर में टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है। लेकिन क्या हम अपने पैशन को फॉलो करने के लिए, हम हॉबीज अपनी परस्यू करने के लिए कुछ टाइम निकालते हैं? आई एक्सेप्ट कि लाइफ इतनी फास्ट चल रही है कि डेली बेसिस पे हमारे पास इन सब चीजों के लिए टाइम नहीं हो सकता है, लेकिन क्या वीकेंड्स में हम 1 to 2 hours अपने पैशन को अपनी हॉबीज को परस्यू करने के लिए नहीं निकाल सकते हैं? हाउ मेनी ऑफ अस फॉलो न्यूट्रिशियस डाइटरी हैबिट्स एंड अवॉइड जंक फूड एंड फास्ट फूड? बैलेंस्ड फूड का जो डाइट है, बैलेंस्ड फूड, वो हम कितने लोग फॉलो करते हैं? आयुर्वेद में भी जैसे बताया है षड रसात्मक आहार, अष्टौ आहार विधि विशेष आयतन, तो हम में से कितने लोग हैं जो ये चीज फॉलो करते हैं? बहुत कम लोग होंगे। हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो अपनी स्लीप को साउंड स्लीप कह सकते हैं? तो कंबाइंडली अगर हम देखें तो क्या है हमारी प्रेजेंट लाइफस्टाइल? वी आर इंक्रीजिंगली लिविंग इंडोर्स एन आर्टिफिशियल नेचर फ्री एनवायरमेंट्स। एक्सरसाइज करने के लिए या तो हमारे पास टाइम नहीं है, या तो फिर हम अपने आप को बहाने देते हैं, हम प्रोकास्टिनेट करते रहते हैं कि नहीं हम कल से करेंगे। अगर पहले की बात करें, बच्चों की भी बात करें हम, तो पहले बच्चों को खेलने के लिए बहुत बड़े घर हुआ करते थे, आंगन हुआ करते थे, स्कूल्स में भी बहुत बड़े प्लेग्राउंड हुआ करते थे, लेकिन आजकल स्कूल्स में न प्लेग्राउंड है और घर जो है वो नेरो फ्लैट्स में कन्वर्ट हो गए हैं। तो इसकी वजह से बच्चों का भी अटेंशन जो आउटडोर एनर्जी कंज्यूमिंग गेम्स है वहां से शिफ्ट होके इंडोर गेम्स की तरफ, इंटरनेट गेमिंग एडिक्शन की तरफ जा रहा है। वी आर इमर्स्ड इन एंड लिविंग थ्रू मल्टीमीडिया। हमें सोशलाइज होने के लिए भी टाइम नहीं है, हम सोशलाइज भी सोशल मीडिया के थ्रू ही होते हैं। दस वी आर लोनली इन अ क्राउड, क्राउड में होते हुए भी हम क्या है, लोनली है। तो क्या लगता है हमारी सुबह कैसे होती है? हमारी सुबह ऐसे होती है कि अलार्म ऑफ एंड मोबाइल डेटा ऑन, और जैसे ही आप मोबाइल डेटा ऑन करते हो यू विल स्टार्ट रिसीविंग वन बाय वन नोटिफिकेशन फ्रॉम डिफरेंट सोशल मीडिया लाइक व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर एटसेट्रा एटसेट्रा, वर्किंग मेल्स, पर्सनल मेल्स। हम क्यों इतना, मतलब 10 से 15 मिनट तो मैं कम बोल रही हूँ, कई लोग तो बहुत आधे घंटे तक बहुत ही अनकंफर्टेबल पोस्चर में ये मोबाइल अपना सुबह सुबह में उठ के चेक करते हैं। हम क्यों चेक करते हैं? क्योंकि हमें फियर है। क्या फियर है? फियर ऑफ मिसिंग आउट। इन फियर ऑफ मिसिंग आउट व्हाट अदर्स आर डूइंग वी आर जस्ट मिसिंग आउट आवर ओन रियल वर्ल्ड। इसी के चलते मैं नहीं बोल रही हूँ कि यही सिर्फ कोज है, बहुत सारे कोजों में से ये बहुत महत्वपूर्ण जो है वो कारण है जिसकी वजह से प्रिवलेंस जो है मेंटल डिसऑर्डर्स का वो बढ़ता जा रहा है। वर्ल्ड मेंटल हेल्थ 2020 के दिन WHO ने जो डेटा पब्लिश किया है उसके अकॉर्डिंगली
7.5% Indian population suffer from some mental disorder and predict that by end of this year, roughly 20% of Indian population will suffer from mental illnesses. 50 million Indians suffer depression and another 38 million suffer from anxiety disorders. India also accounts for 36.6% of suicides globally. As per the National Mental Health Survey 2015-16, conducted by NIMHANS Bangalore and Union Ministry of Health and Family Welfare, 9.8 million teenagers in the age group of 13 to 70 years suffer from depression and other mental illnesses, and they are in need of active intervention. ये teenagers को active intervention की ज़रूरत है. लेकिन अगर हम psychological care के लिए psychiatrist की supply देखें हमारे इंडिया में क्या है, तो WHO ही कहता है कि there is a huge shortage of psychiatrists and psychologists. Compared to the patients suffering from the mental illness. In India, per 1 lakh population, there are only 0.3 psychiatrists and 0.07 psychologists. Jabki jo desirable number hai, wo per 1 lakh population pe 3 psychiatrists aur 3 psychologists hone chahiye. Lekin India mein psychiatrists aur psychologists ki bhi itni kami hai. तो क्या होगा इसका आउटकम? The prevalence of depression and anxiety is increasing day by day. Suicidal rates are increasing day by day. हमारी प्रोडक्टिविटी जो है वो डे बाय डे कम होती जा रही है और कुछ टेक्नोपैथोलॉजिस्ट जो है वो अराइज हुई है. ये टेक्नोपैथोलॉजिस्ट क्या है? लाइक फेसबुक एडिक्शन डिसऑर्डर, स्मार्टफोन एडिक्शन, बॉडी डिस्फॉर्मिक डिसऑर्डर. इन चीजों के बारे में हम कमिंग स्लाइड्स में डिस्कस करेंगे. वी आर रियली अंडर एस्टिमेटिंग द इम्पोर्टेंस ऑफ लाइफस्टाइल एज अ कॉज ऑफ साइकोपैथोलॉजीज एंड टेक्नोपैथोलॉजीज. वी आर ऑल्सो अंडर एस्टिमेटिंग द थेरापूटिक रोल ऑफ लाइफस्टाइल चेंजेस फॉर ट्रीटिंग साइकोपैथोलॉजीज एंड फॉर प्रिजर्विंग एंड ऑप्टिमाइजिंग कॉग्निटिव एंड ब्रेन कैपेबिलिटीज. तो बीइंग अ फिजिशियन, आजकल अगर पेशेंट्स की भी हम बात करें तो पेशेंट्स को क्या लगता है कि हम चाहे कुछ भी करें, हमें चाहे कुछ भी हो, हम डॉक्टर के पास जाए तो डॉक्टर हमें ऐसी कोई पिल दे दे कि हमारी सारी चीजें ठीक हो जाए. लेकिन हमें पेशेंट्स को रियलाइज करवाना होगा कि देयर हेल्थ इज देयर ओन रिस्पॉन्सिबिलिटी. दे नीड टू मेक एक्स्ट्रा एफर्ट्स टू मेंटेन their physical and psychological health. Unless and until they take care of their own self, they can't remain completely healthy. Lekin patient ko convince karne se pehle, unka counseling karne se pehle, hame ye lifestyle changes ko apni life, hame ye jo healthy dietary habits ya healthy lifestyle changes hai, usko apni routine ka ek part banana hoga. जो मैं बात कर रही थी टेक्नोपैथोलॉजिस्ट की, उसमें से एक है फेसबुक एडिक्शन डिसऑर्डर. क्या होता है इसका मेन जो फीचर है वो क्या है? कंपेयर एंड डिस्पेयर फिनोमिना. जब भी आप फेसबुक पे किसी की पोस्ट देखते हो तो आप क्या फील करते हो? एवरीबडी यू नो इज हैविंग मच बेटर लाइफ देन यू. जब भी आप देखते हो किसी की पोस्ट, आपको लगता है कि हाउ सक्सेसफुल ही और शी इज, हाउ एक्साइटिंग देयर लाइफ इज, how beautiful she is, how many friends he or she has, इनको कितना appreciation मिल रहा है, ठीक है? If you are already feeling vulnerable and the voice inside your head is telling you that you are not good enough, then Facebook provides you the ideal looking glass to your such feeling. This comparison will make you feel that you are nothing and will lead you towards anxiety and depression. Unfortunately, होता क्या है कि हम जानते हैं कि ये पोस्ट जो है वो exaggerated है and they often don't symbolize the truth. But our weak brain, हमसे भी ज्यादा जो teenagers का brain होता है वो बहुत weak होता है. This weak brain can use them
as a fuel to sink our self-esteem even further. अपनी सेल्फ एस्टीम अगर ऑलरेडी डाउन है और आप ऐसी पोस्ट देखते हो तो ये इंफॉर्मेशन जो है वो आपकी सेल्फ एस्टीम को फर्दर डाउन करती है। दूसरा एक फीचर जो फेसबुक एडिक्शन डिसऑर्डर में होता है वो क्या है, कंपल्सिव बिहेवियर। आपकी फ्रीक्वेंसी जो है वो मोबाइल चेक करने की, फेसबुक चेक करने की बढ़ जाएगी। कैसे? तो जब भी आप अपना कोई पिक या तो कोई पोस्ट आप अपलोड करते हो फेसबुक पे, तब एवरी 5 to 10 minutes, मुझे लगता है ये तो शायद मैं बहुत कम बता रही हूँ, इससे भी कम टाइम ड्यूरेशन पे हम क्या करते हैं, बार बार अपना मोबाइल चेक करते हैं। वी आर लुकिंग फॉर लाइक्स एंड सोशल अप्रूवल, कितने व्यूज हुए, कितनी लाइक्स आई, क्या कमेंट्स आई, ठीक है। तो हम सोशल अप्रूवल जो है उसको कहीं ना कहीं फाइंड आउट कर रहे होते हैं। लेकिन हमें समझने की जरूरत है कि 72 लाइक्स ऑन योर फोटो मे मेक यू फील ग्रेट फॉर अबाउट योर सेल्फ फॉर सम आवर्स और मे बी फॉर सम फ्यू डेज, बट इट डजंट चेंज हाउ यू फील अबाउट योर सेल्फ डीप इनसाइड। अगर आप फेसबुक एडिक्टेड है हो तो इवन पास रिलेशनशिप्स जो आपकी है उससे भी मूव ऑन करने में आपको दिक्कत हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा एक डिसऑर्डर है वो है बॉडी डिस्फोर्मिक डिसऑर्डर। इसमें एक्चुअली होता क्या है कि जो भी पर्सन है उसको अपने किसी बॉडी पार्ट को लेके इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है। सपोज किसी का नोज फ्लैट है तो किसी का कॉम्प्लेक्शन डार्क है, कोई शॉर्ट हाइटेड है। Psychiatrists और researchers ने क्या लिंक फाइंड करी है? Psychiatrists and researchers have seen a clear link between taking lots of selfies and body dysphoric disorder. 2/3 of patients suffering from this disorder have a compulsion to take lots of selfies and upload on the social media. ऐसे patients को क्या होता है कि हर angle से अपनी selfies इस तरह से लेंगे कि जिस बॉडी पार्ट को लेके उनको इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है वो कहीं हाईलाइट ना हो जाए। सपोज मेरा नोज फ्लैट है तो एवरी एंगल से मैं ट्राई करूंगी कि मैं ऐसी अपनी सेल्फी लूं जिसमें मेरा नोज जो है वो फ्लैट ना दिखे। अगर मैं शॉर्ट हाइटेड हूँ तो ऐसे पिक्चर्स लूंगी कि जिसमें मेरी हाइट जो है वो शॉर्ट ना दिखे। अगर किसी का कॉम्प्लेक्शन डार्क है तो ब्राइटनेस में फोटो खींचेगा कि उसकी डार्कनेस जो है वो हाईलाइट ना हो, और ये सारी चीजों को इसको सोशल मीडिया पे अपलोड करना है। व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, दे आर ग्रेट मीडियम फॉर शेयरिंग, बट ओवर यूज और मिस यूज ऑफ दीज मीडिया कैन लीड यू टू अ मेनी मेंटल डिसऑर्डर्स। स्मार्टफोन एंड किड्स, स्मार्टफोन एडिक्शन की तरफ हम जा रहे हैं। किड्स में स्मार्टफोन एडिक्शन, तो Nowadays we are saying कि अब न्यूक्लियर फैमिली का कंसेप्ट आ गया है, ठीक है। न्यूक्लियर फैमिली है, मदर्स भी वर्किंग है, तो हमारे पास ना अपने बच्चों को देने के लिए ज्यादा टाइम नहीं है। हमें अपना कुछ काम करना है, हम अपने में बिजी हैं, तो हम बच्चों को क्या मोबाइल पकड़ा देते हैं कि भाई मोबाइल देख लो थोड़ी देर, ठीक है। लेकिन हमें पता ही नहीं है कि इसके कितने साइड इफेक्ट्स हैं, इसकी कितना साइकोलॉजिकल हेल्थ पे नेगेटिव इंपैक्ट इस चीज का पड़ सकता है। मल्टीपल स्टडीज हैव शोन एट्रोफी इन ग्रे मैटर एरियाज इन किड्स विद इंटरनेट एंड गेमिंग एडिक्शन। ये इंटरनेट या गेमिंग एडिक्शन से हमारे ब्रेन का एक पार्ट है फ्रंटल लोब जो अफेक्ट होता है। अब फ्रंटल लोब जो है उसका फिजियोलॉजिकल अगर फंक्शन देखे तो वो क्या है, it governs executive functions such as planning, prioritizing, organizing, problem solving and impulse control. agar smartphone addiction ya internet gaming addiction ke chalte kisi kid ka frontal lobe affect hota hai to kya hoga, us frontal lobe ke dwara govern hone wali jo activity hai wo kya ho jayegi, hamper ho jayegi. aise bacche jo hote hain वो अपनी चीजों को प्लान नहीं कर पाते हैं, अपने इवेंट्स को प्रायोरिटाइज नहीं कर पाते हैं, अपनी चीजों को ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं रख सकते हैं, वो बहुत ही मैसी वे में रहते हैं,
उनकी प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटी जो है वो कम हो जाती है, और वैसे बच्चे जो है वो बहुत ज्यादा इम्पल्सिव हो जाते हैं, वो अपने इम्पल्सिस को, इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। दूसरा एरिया ब्रेन का है जो अफेक्ट होता है गेमिंग एडिक्शन या इंटरनेट एडिक्शन से, वो है इंसुला। इंसुला वो पार्ट है जो इमोशंस को गवर्न करता है। अ फाइंडिंग ऑफ अ पर्टिकुलर कंसर्न वाज डैमेज्ड वन एरिया नोन इज द इंसुला व्हिच इज इन्वॉल्व इन अवर कैपेसिटी टू डेवलप एम्पैथी एंड कंपैशन फॉर अदर्स एंड अवर एबिलिटी टू इंटीग्रेट फिजिकल सिग्नल्स विद इमोशंस। अगर इंसुला पार्ट अफेक्ट होता है तो बच्चों की एम्पथी या तो कंपेशन डेवलप करने की जो कैपेबिलिटी होती है वो कहीं ना कहीं हैम्पर होती है। ऐसे बच्चों को किसी पे दया नहीं आती है, वो बहुत ही ज्यादा जिद्दी हो जाते हैं। 2010 स्टडी ऑन सेल फोन रेडिएशन नोटेड दैट इन जनरल एंड ऑन एवरेज चिल्ड्रन सफर अ हायर एक्सपोजर their brain region than adults. The American Academy of Pediatrics agrees, saying that when used by children, the average radio frequency energy deposition is 2 times higher in the brain and 10 times higher in the bone marrow of the skull compared with mobile phone used by adults. Ek adult aur ek kid use karta hai mobile phone, to kid mein jo hai ye radio frequency energy ka deposition ब्रेन टिश्यू जो है उसमें 2 times हायर है और बोन मेरो ऑफ द स्कल में 10 times हायर है। तो उसमें जो है ये रेडियो फ्रीक्वेंसी एनर्जी का डिपोजिशन जो है वो ज्यादा होता है। दिस इज बिकॉज ऑफ द क्लोजर प्रॉक्सिमिटी ऑफ द सोर्स ऑफ रेडिएशन टू द ब्रेन ऑफ द किड्स, दे हैव थिनर टिश्यूज एंड बोन्स देन एडल्ट्स। Another study found that people who begin using cell phones before the age of 20 are at even higher risk of developing brain tumors than people who begin using these cell phones as an adult. Ek retrospective study hua. The children in the study who were hyperactive or had emotional or behavioral problems, including trouble getting along with other kids. कुछ बच्चे होते हैं जो दूसरे बच्चों के साथ इंटरमिंगल होने में प्रॉब्लम फेस करते हैं, उनका इमोशनल और बिहेवियरल प्रॉब्लम होता है, वो बहुत हाइपर एक्टिव होते हैं। उनकी रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी की गई तो दे वर मच मोर लाइकली टू हैव मदर्स हु यूज सेल फोन्स ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। तो जो मदर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी सेल फोन का ओवर यूज करती है, मिस यूज करती है, तो उनके किड्स को भी, उनकी किड्स की साइकोलॉजिकल हेल्थ भी इससे हैम्पर हो सकती है। चिल्ड्रन दैट यूज सेल फोन्स मोर वर मोर लाइकली टू हैव एडीएचडी लाइक डिसऑर्डर। ग्रेड 7 to 12 स्टूडेंट्स हु स्पेंड ओवर 2 hours अ डे ऑन सोशल मीडिया रिपोर्टेड हायर डिप्रेशन, एंग्जाइटी एंड सुसाइडल थॉट्स। एक चीज हमें समझने की जरूरत है कि सिर्फ हमारा मोबाइल फोन ही नहीं है जिसको रिचार्ज करने की जरूरत पड़ती है। रिसर्च फाउंड दैट इन ऑर्डर टू स्टोर मेमोरीज इनटू लॉन्ग टर्म मेमोरीज देयर इज अ 2-step प्रोसेस। किसी भी कोई भी इम्प्रेशंस जब ब्रेन कैप्चर करता है तो उसको लॉन्ग टर्म मेमोरी प्लेस में ले जाना है, तो वो 2-step प्रोसेस है। फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रेन क्या करता है, ब्रेन टेक्स न्यू इम्प्रेशंस एंड स्टोर इट इन अ टेम्पोरल प्लेस। इन ऑर्डर टू टेक these memories and moving them into the long term memory place, we need to let our brain rest. जैसे मोबाइल को रिचार्ज करने की जरूरत पड़ती है वैसे ही ब्रेन को भी रेस्ट करने की जरूरत पड़ती है। तो ब्रेन को रेस्ट कैसे मिल सकता है, ब्रेन रिचार्ज कैसे हो सकता है, तो ब्रीदिंग टेक्निक्स है, मेडिटेशन है, प्राणायाम है, नेचर के साथ टाइम स्पेंड करने से हो सकता है। उसके बाद माइंडफुल रिलैक्सेशन टेक्निक्स हैं, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज हैं, ये कुछ चीजें हैं जो आपके ब्रेन को, और हाँ सबसे इंपॉर्टेंट है साउंड स्लीप, ये सारी चीजें आपके ब्रेन को रिचार्ज करती है। इन द एज ऑफ इंफॉर्मेशन ओवरलोड इट्स वर्थ रिमेम्बरिंग दैट स्मार्टफोन्स आर नॉट द ओनली थिंग दैट नीड्स अ रेगुलर रिचार्ज।
our brain, our minds clearly do too. एक क्वेश्चन हो सकता है कि व्हाई आर वी सो मच एडिक्टेड टू स्मार्टफोन, हम इतना एडिक्टेड क्यों है स्मार्टफोन से. तो इस पे भी एक स्टडी हुआ है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में 2011 में एक स्टडी हुआ है जो शो करता है कि सोशल मीडिया फायर अप्स ब्रेन्स प्लेजर सेंटर, शोइंग एंड शेयरिंग इंफॉर्मेशन अबाउट अवरसेल्व्स स्टिम्युलेट्स और एक्टिवेट्स द सेम पार्ट ऑफ द ब्रेन that's related to pleasure, the same pleasure what we get from earning money, eating food, or even while having sex. Smartphone addiction की बात यहाँ पे हम complete करते हैं और थोड़ा progress करते हैं therapeutic lifestyle changes की तरफ कि क्या उसके positive benefits हो सकते हैं. Mark Twain once said, "Eat a life rock first thing in the morning." And nothing worse will happen to you for rest of the day. हम सुबह में जब भी उठते हैं तब हमारा विल पावर जो होता है वो हाईएस्ट होता है और जैसे जैसे दिन ढलता है वैसे वैसे हमारा विल पावर जो है वो कम होता जाता है. तो जब हमारा विल पावर इतना ज्यादा होता है तो सुबह में उठ के सबसे पहली जो हमें चीज करनी चाहिए अकॉर्डिंग टू मार्क ट्वेन वो क्या होनी चाहिए, इट शुड बी द मोस्ट चैलेंजिंग टास्क. तो जैसे ही आप सुबह में उठते हो तो नित्य क्रम कंप्लीट करके सीधा आपको जो करना चाहिए वो क्या करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए जो कि मोस्ट चैलेंजिंग टास्क है. अगर आप मोस्ट चैलेंजिंग टास्क करते हो तो आपका ब्रेन जो है वो उसको एज अ स्ट्रेस परस्यू करता है और उसके अगेंस्ट में फाइट और फ्लाइट फिनोमिना जो है उसको गवर्न करता है. अब फाइट और फ्लाइट फिनोमिना के रिस्पॉन्स में कुछ केमिकल्स जो है वो ब्रेन से सिक्रीट होते हैं, उसमें से एक है BDNF, ब्रेन डिराइव्ड न्यूरोट्रॉफिक फैक्टर. ये क्या करता है, न्यूरोजेनेसिस जो है उसको इंक्रीज करता है, न्यूरोप्लास्टिसिटी को मेंटेन करता है और आपके माइंड में क्लैरिटी देता है विच हेल्प्स यू टू टेक पॉजिटिव डिसीजंस. दूसरा केमिकल आप सब जानते हैं एंडोर्फिन्स, जिसको हम हैप्पी हॉर्मोन्स भी बोलते हैं. ये हैप्पी हॉर्मोन्स क्या करते हैं, आपकी बॉडी में जो पेन के रिसेप्टर्स है उसको ब्लॉक करते हैं जिससे डिस्कम्फर्ट की फीलिंग जो है वो मिनिमाइज होती है और फीलिंग ऑफ प्लेजर और हैप्पीनेस जो है वो आप एक्सपीरियंस कर सकते हो. ऐसे ही एक्सरसाइज का रोल जो है वो सीरोटोनिन बढ़ाता है, डोपामिन बढ़ाता है, एंडोर्फिन्स को बढ़ाता है, मूड को एलिवेट करता है. तो डिप्रेशन, पार्किंसंस डिजीज और अल्जाइमर डिजीज में एक्सरसाइज का पॉजिटिव बेनिफिट पे बहुत सारे रिसर्चेस जो है वो हो चुके हैं. एक्सरसाइज इंक्रीजेस ब्रेन वॉल्यूम, वास्कुलराइजेशन, ब्लड फ्लो एंड फंक्शनल मेजर्स. बेनिफिट्स आर एपरेंट विद इन अ मंथ. अगर आप एक्सरसाइज शुरू करते हो तो आपकी फिजिकल हेल्थ पे विद इन अ मंथ आप उसके बेनिफिट जो है वो एक्सपीरियंस करना शुरू कर सकते हो एंड इट इंक्रीजेस ओवर 6 months और मोर. 6 महीने या उससे ज्यादा टाइम ड्यूरेशन के लिए आप कंटिन्यू करते हो एक्सरसाइज तो उसका कॉग्निटिव लेवल पे भी बेनिफिट देखना आपको शुरू हो जाएगा. बट द सेशन शुड बी एटलीस्ट 30 to 45 minutes लॉन्ग. तो जैसे ही आप सुबह में उठते हो नित्य क्रम अपना कंप्लीट किया कि स्टार्ट मूविंग इमीडिएटली. आप अपने आप को अपने ब्रेन को सोचने का टाइम ही नहीं दो, तुरंत आप शूज पहनो और बाहर वॉक करने के लिए एक्सरसाइज करने के लिए निकल जाओ. सुबह में उठ के नो टी, नो कॉफी, नो मोर एक्सक्यूजेस, जस्ट स्टार्ट मूविंग इमीडिएटली. आपका ब्रेन जो है वो रेजिस्ट करेगा, प्रोकास्टिनेट करेगा, लेकिन आप उससे ज्यादा रिजिड हो जाइए, ब्रेन को सोचने का टाइम ही मत दीजिए, तभी आप इस चीज को जो है वो अपनी लाइफस्टाइल का पार्ट बना पाओगे. दिस इज द फर्स्ट स्टेप इन इम्प्रूविंग योर लाइफ इन एवरी सिंगल एरिया. कुछ योगासन है जिसको आप कर सकते हो, जैसे सिंहासन है विच हेल्प्स इन गेनिंग करेज एंड लाइटनिंग इमोशनल लोड. वीरभद्रासन है वो कॉन्फिडेंस बूस्टर है. बालासन विच प्रमोट सेफ्टी एंड सिक्योरिटी. सुदर्शन क्रिया योग, उसपे भी कुछ
रिसर्च हुआ है एम्स और निमहांस के कोलैबोरेशन में, आर्ट ऑफ लिविंग. आप सबको पता है कि सुदर्शन क्रिया योग उसको प्रैक्टिस करने के लिए एडवाइस करता है. सुदर्शन क्रिया योग क्या है? अनुलोम विलोम, भस्त्रिका और कपाल भाती, इसका कॉम्बिनेशन है, रिदमिक ब्रीदिंग है. तो रिसर्च के द्वारा ये पता चला है कि सुदर्शन क्रिया योग रिड्यूसेस टेंशन एंड स्ट्रेस बाय डिक्रीजिंग लैक्टेट. आप अगर ये ग्राफ देखते हो तो ब्लू कलर का जो है ग्राफ वो है जो रेगुलरली सुदर्शन क्रिया योग प्रैक्टिस करते हैं उनमें लैक्टेट लेवल जो है वो कंट्रोल्स, जो सुदर्शन क्रिया योग प्रैक्टिस नहीं करते उनकी कंपैरिजन में बहुत ही कम है. वैसे ही सुदर्शन क्रिया जो है वो ग्लूटाथायन को इंक्रीज करती, अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाती, ये भी इस ग्राफ से विजिबल है. सुदर्शन क्रिया योग इंक्रीजेस अलर्टनेस एंड डीप रिलैक्सेशन, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज. तो अगर आप रिक्रिएशनल एक्टिविटीज में अपने आप को एंगेज करते हो तो इट विल मेक यू मोर क्रिएटिव, मोर नॉलेजिएबल, सोशली इंटीग्रेटेड एंड एन ओवरऑल हेल्दी इंडिविजुअल. तो साल में एक ट्रिप, सॉरी आप हर वीकेंड्स में 1 से 2 घंटा रिक्रिएशनल एक्टिविटीज जो है उसमें स्पेंड कर सकते हो, उसमें अपने आप को एंगेज कर सकते हो. मेडिटेशन जो है वो डोपामिन को बढ़ाता है, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज, होबी, माइंडफुल रिलैक्सेशन टेक्निक्स जो है वो सिरोटोनिन के सिंथेसिस को इन्फ्लुएंस करता है. साउंड स्लीप अगर है तो वो भी सिंथेसिस, सिरोटोनिन के सिंथेसिस में हेल्पफुल है. लेकिन अगर आपकी स्लीप डिस्टर्ब है तो इट विल डीसेंसिटाइज सिरोटोनिन पाथवेज. अब है नेचर. नेचर इज अल्टीमेट थेरापी विथ नो साइड इफेक्ट्स, विच इज रेडीली अवेलेबल एंड इट इम्प्रूव्स कॉग्निटिव फंक्शनिंग एट अ जीरो कॉस्ट लेवल. हम जानते हैं पॉजिटिव बेनिफिट्स, लेकिन हम इतने एफर्ट्स नहीं लेते हैं, इतने अटेंटिव नहीं है अपनी साइकोलॉजिकल हेल्थ को लेके. अब फिजिकल हेल्थ को लेके तो हम कुछ हद तक बहुत कॉन्शियस हो रहे हैं, हो चुके हैं, लेकिन साइकोलॉजिकल हेल्थ को लेके हम अभी भी इतना अटेंटिव नहीं है. साल में एटलीस्ट एक बार हमें नेचर के साथ एक ट्रिप प्लान करनी चाहिए. मंथली वंस हम अपने फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट कर सकते हैं किसी नेचुरल प्लेस पे. और लास्टली एक चैलेंज हम सब ले सकते हैं, द 30 डेज सोशल मीडिया डिटॉक्स. तो 30 डेज के लिए सोशल मीडिया वाले जो ऐप है उनको अपने मोबाइल से डिलीट करना, कंप्लीट डिटॉक्स. एक पर्सन पे ही ये स्टडी हुआ है जिसमें आप ये देख सकते हो नीचे जो है वो उसका एंटायर ईयर का ग्राफ दिखा रहा है कि उसकी प्रोडक्टिविटी क्या है, और ऊपर जो है वो 30 डेज का जो सोशल डिटॉक्स है उस पीरियड में उसकी प्रोडक्टिविटी का ग्राफ है. तो आप देख सकते हो कि पूरे साल में इसकी प्रोडक्टिविटी इतनी नहीं है जितनी 30 डेज सोशल डिटॉक्स पीरियड में ये इंक्रीज होती है. शुरुआत में ये स्टैटिक है, क्योंकि किसी भी चीज को, किसी भी एडिक्शन को आप छोड़ोगे तो आपकी प्रोडक्टिविटी शुरुआत में तो कम होगी, स्टैटिक होगी, लेकिन जैसे ही आप उस चीज को ओवरकम करोगे फिर धीरे धीरे आपकी प्रोडक्टिविटी जो है वो बढ़ती जाएगी. अगर आप सोशल मीडिया डिटॉक्स चैलेंज लेते हो तो यू विल हैव लेस कंपेयरिंग, यू विल रिक्लेम योर टाइम इन पॉजिटिव थिंग्स एंड यू कैन रिमेन फोकस ऑन व्हाटएवर यू डू. अगर मैं आपको बोल दूं कि हमेशा के लिए अपने सोशल मीडिया ऐप को अपने फोन से डिलीट कर दो तो ऑफकोर्स दैट्स नॉट अ प्रैक्टिकल सॉल्यूशन. इसीलिए एब्सटिनेंस इज नॉट एन ऑप्शन, बट यू कैन प्रैक्टिस सेफ सोशल. इतना सोशल होइए कि जो आपकी साइकोलॉजिकल हेल्थ के लिए सेफ है. सो देयर आर सम गाइडलाइंस फॉर लिमिटिंग रेडियो फ्रीक्वेंसी एनर्जी फ्रॉम सेल फोन्स. व्हाइल स्लीपिंग यू कैन कीप योर फोन अ फ्यू फीट अवे फ्रॉम योर बॉडी. यू कैन यूज हेडसेट रेदर देन होल्डिंग फोन क्लोज टू योर हेड व्हाइल टॉकिंग ऑन फोन. कीप योर डिवाइस अवे फ्रॉम योर बॉडी एंड हेड व्हेन स्ट्रीमिंग ऑडियो और वीडियो. और एक चीज, यूज फ्लाइट मोड.
on a rapid transit or in a fast moving vehicle. जब भी आप fast moving vehicle में बैठते हो तो आपको अपना मोबाइल या तो स्विच ऑफ कर देना चाहिए या फ्लाइट मोड पे रखना चाहिए. क्यों? क्योंकि जब भी आपका मोबाइल जो है वो एक टावर से दूसरे टावर पे शिफ्ट करता है नेटवर्क, तो कनेक्शन मेंटेन करने के लिए बहुत हाई अमाउंट में रेडियो फ्रिक्वेंसी एनर्जी जो है उसको इमिट करता है. तो उसका एक्सपोजर जो है उसको लिमिट करने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए आप अपने मोबाइल को फ्लाइट मोड पे या तो स्विच ऑफ करके रख सकते हो. और एक चीज, लास्ट चीज, आप अनडिजिटाइज मी कैंपेन का पार्ट बन सकते हो. क्या है ये अनडिजिटाइज मी कैंपेन? आप एक ओथ ले सकते हो, एक प्लेज ले सकते हो कि व्हाइल रीडिंग अ बुक आई विल कीप माय फोन फेस डाउन, व्हाइल वेकिंग अप इन द मॉर्निंग फॉर अ स्कूल और ऑफिस आई विल कीप माय फोन फेस डाउन. मोबाइल की जगह पे एक छोटा सा अलार्म क्लॉक में यूज कर सकती हूँ अलार्म सेट करने के लिए, क्योंकि मोबाइल में अलार्म सेट करने से क्या होता है, अलार्म ऑफ करके तुरंत ही मोबाइल डेटा ऑन हो जाता है और हमारा सुबह का काफी सारा टाइम जो है वो, जो कि मोस्ट एनर्जेटिक हम तब होते हैं, हमारा विल पावर सबसे हाई होता है, वही टाइम हमारा सोशल मीडिया पे किल हो जाता है. व्हाइल हैविंग अ मील आई विल नेवर यूज माय स्मार्टफोन, व्हाइल डूइंग योगासन आई विल नेवर यूज माय सेल फोन, while hanging out with friends or playing with kids I'll keep my phone face down. Aur ek cheez, weekly once I'll keep my phone switch off for a whole day. Ek cheez samajh lijiye ki technology is a good servant but it's a bad master. To इन दिनों हम क्या हो गए हैं कि हम टेक्नोलॉजी पे बहुत ज्यादा आदी हो गए हैं, हम उनके सर्वेंट हो गए हैं, जबकि टेक्नोलॉजी जो है वो हमारी सर्वेंट होनी चाहिए. तो ऐसी स्थिति में जब हम वीकली वंस अपना मोबाइल स्विच ऑफ रखते हैं तो हम ये प्रूव करते हैं कि यू आर माय सर्वेंट नॉट माय मास्टर. लास्टली कमिंग टू कंक्लूजन, द फैक्टर्स विच अफेक्ट मेंटल हेल्थ our nature-free environment, lack of exercise, overuse or misuse of social media, faulty dietary habits like high calorie and nutrient poor diet, lack of sleep, social isolation, throat-cutting competition of modernization, and the therapeutic lifestyle changes what we can adopt is morning exercise, spending time in nature, engaging ourselves in recreational activities, listening music, singing, safe use of social media and smartphones, healthy and nutritious dietary habits, yogasana, pranayama, yoga nidra, religious and spiritual involvement, contribution and service to others, sleep of 7 to 8 hours, and lastly pratimash nasya. Thank you all. Thank you, ma'am. Thank you very much. Ma'am has definitely has highlighted the very important topic, or rather, I will say the rather very important जो आज problem चल रही है उसके ऊपर madam ने काफी अच्छे तरीके से present किया, and also she has given some solutions also there. Hello. हाँ, ये तो आवाज दिनेश. नहीं मैम, मुझे मैम के स्क्रीन पे लीव मीटिंग ऐसा दिखा इसलिए मैं स्टॉप हो गया. नहीं सर. यस, थैंक यू वेरी मच. और मैम कुछ क्वेश्चंस आए, कैन वी टेक सम क्वेश्चंस? एक सेल्फी मेनिया के संदर्भ में नीलम गुप्ता मैम ने क्वेश्चन पूछा है. मैम, हाउ टू कंट्रोल सेल्फी मेनिया इन स्टूडेंट्स और यंग वंस? सेल्फी मेनिया को कैसे कन्वर्ट कर सकते हो? हाउ टू कंट्रोल सेल्फी मेनिया?
सेल्फीमेनिया देखिए यही चीज है ना कि ये डिसऑर्डर है, ये बच्चों को पता ही नहीं है कहीं ना कहीं कैसे उनकी साइकोलॉजिकल हेल्थ इन चीजों से गवर्न हो रही है, अफेक्ट हो रही है, वो उनको खुद को पता नहीं है। हम भी जनरली क्या है इन चीजों को फिजियोलॉजिकल समझते हैं, नॉर्मल समझते हैं, लेकिन ये कैसे डिजीज का रूप ले सकती है और ये इतना सेल्फी मेनिया क्यों है, वो इंट्रोस्पेक्शन हम उनसे करवाए कि क्यों इनको ऐसा मेनिया है। तो इट्स अ काइंड ऑफ हमें थोड़ा काउंसलिंग करना पड़ेगा, बच्चों के साथ इंटरेक्ट करना पड़ेगा और कहीं ना कहीं डीप रूटेड उसका कोज है वो उन्हीं से ही समझना पड़ेगा। Actually, और उस चीज से कैसे ओवरकम हो सकते हैं वो हमें उनको बताना पड़ेगा। एक रिवॉर्ड सिस्टम की तरह होता है मैम, जैसे कितने लाइक्स आए कितने कमेंट्स आए तो वो एक हाँ. उसके वजह से एक रिवॉर्ड सिस्टम हमारे माइंड में डेवलप हो जाते हैं जब भी हम कोई सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं। जैसे मैंने अभी स्टेटस अपडेट किया तो कितने लोगों ने देखा और देख हाँ. देख के कितने लोगों ने रिप्लाई किया नहीं किया, वो सारे बहुत सारी चीजें आते हैं उसमें भी। मैं वुमेन्स यूनिवर्सिटी में हूँ, रोज वॉक पे जाता हूँ शाम को, तो वॉक करने वाले गर्ल्स से ज्यादा वो गर्ल्स ज्यादा होती है जो अपना वीडियो बनाते रहते हैं, फोटोज खींचते रहते हैं और सच सच के आते हैं सिर्फ फोटो खींचने के लिए। जो एड्रेस किया कि सिर्फ टीनेजर्स ही नहीं है, जो मिडिल एज में है हमारी तरह या जो ओल्ड एज में है उनके लिए भी, और पर्टिकुलरली एक एरिया जो मैंने अभी पिछले एक साल से मैंने मेरा शुरू किया मनोवाटिका करके काउंसलिंग का, तो उसमें ओल्ड एज वाले भी ज्यादा लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं क्योंकि उनके लिए दूसरा कोई सखा या साथी होता नहीं है, घर में सब काम वाले होते हैं तो वो लोग भी ज्यादा इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं। लेकिन कैसा है कि हम यंग जनरेशन के ऊपर ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करते हैं तो ओल्ड एज वालों की तरफ हम ज्यादा ध्यान नहीं देते, उनका तो प्रॉब्लम, लेकिन हमें यंग जनरेशन के ऊपर ही ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए क्योंकि वही हमारा फ्यूचर बनने वाले आगे चल। तो इसपे एक जैसे मैम आपने बताया वही प्रोटोकॉल फॉलो करना है और इनसे फॉलो करवाने वाला कोई काउंसलर या एडवाइजर होना चाहिए पहले। तो हमें ये कन्विंस करना पड़ता है कि आपको किसी मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट की या मेंटल हेल्थ एडवाइजर की या इनकी जरूरत है। आप साइकेट्रिस्ट बोलेंगे तो थोड़ा हिचकिचा जाएंगे, वो कहेंगे कि हम क्या हमें मैनिया थोड़ी ना हुआ है। साइकोलॉजी ये वर्ड यूज नहीं करना है हमें, साइको या साइकियाट्री या मेंटल हेल्थ एडवाइजर या मेंटल हेल्थ काउंसलर या जो भी हो, काउंसलर वर्ड बहुत अच्छे से चलता है आजकल। हाँ हाँ, मैं तो काउंसलर ही यूज करते हैं। तो हम में से कुछ लोग ऐसे तैयार हों जो काउंसलर बन पाए। मैम आई एम डूइंग प्रैक्टिस सिंस 5 इयर्स और पिछले एक साल से मैंने मेरा मनोवाटिका करके सेपरेट तैयार किया है जिसमें मैं पर्टिकुलरली एडोलसेंट साइकोलॉजी के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करता हूँ। ओल्ड एज तो मैंने अभी शुरू किया थोड़ा थोड़ा, एक 5-6 महीने में। मैं भी 2016 से किया हुआ है, मेरा भी डिप्रेशन के ऊपर, एडोलसेंट डिप्रेशन के ऊपर ही पीएचडी की थी, तो मेरा भी कंटिन्यू वहां से चल ही रहा है और यहाँ पे आने के बाद तो बहुत जरूरत पड़ी क्योंकि ऑलमोस्ट 3000 स्टूडेंट्स है, गर्ल्स है 3000, ऑलमोस्ट सभी इसी फेज से गुजरते हैं कि उनको साइकोलॉजिस्ट की जरूरत होती है। मैं अपनी स्पेशल ओपीडी चलाता हूँ अलग से जो कि सिर्फ मानस रोग पे चलती है और सिर्फ स्टूडेंट ही आते हैं, बाहर से पेशेंट नहीं आते क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल आर नॉट अवेयर ऑफ दैट अवेयर। वही तो कह रहा हूँ, अवेयर ही नहीं होते हैं। अभी मैम ने स्टार्टिंग में जो क्वेश्चंस पूछे कि कितने लोग मोबाइल का यूज करते हैं, कितने लोग खुद को एडिक्ट मानते हैं, मैं खुद एडिक्ट हूँ मोबाइल का, एवरीवन इज एडिक्टेड, मैं बोलता हूँ, फिर भी मैंने कहा हाथ उठाया कि मैं एडिक्ट हूँ करके। दो बार नहीं 1000 बार मोबाइल चेक हो जाता है मैम। राइट, मैंने अपने मोबाइल पे एक बार वो ऐप डाउनलोड किया था कि मैं कितनी बार मोबाइल स्क्रीन ऑन करता हूँ, तो 13 घंटे स्क्रीन में यूज करता हूँ ऐसे आया और ये कंटिन्यू 7 दिन तक चला और फिर मैंने वो ऐप डिलीट कर दिया। मोबाइल अगर खराब हो जाए उसी टाइम हम थोड़ा बहुत कर लेते हैं,
वो भी जी घबराता है कि किसी का अर्जेंट मैसेज आया है या नहीं आया, हर रोज ढूंढ। और जब शाम को पेशेंट भी बताता है ये चीज़ कि जैसे तय भी कर लिया कि आज मैं मोबाइल नहीं देखूंगा या सोशल मीडिया या मल्टीमीडिया के ऊपर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट नहीं करूंगा, लेकिन थोड़ी देर बाद याद आता है और फिर वही जैसे एक अल्कोहलिक होता है कि आज नहीं पीऊंगा कल से, या फिर शाम को पूछता है 8 बजे घंटी बजने लगती है, कहता कि नहीं आज के दिन कर लेता हूँ कल से करूंगा, तो दैट विशियस साइकिल कंटिन्यूस होता है उसके लिए। अल्कोहलिक बोलते हैं कल से नहीं पीऊंगा और वो कल कभी नहीं आता है, वो कल से नहीं आता, कल फिर से आज ही हो जाता है। यस मैम, मोबाइल डी एडिक्शन इन किड्स आल्सो, एक डॉक्टर ममताज ने पूछा है मैम हाउ टू डू मोबाइल डी एडिक्शन फॉर किड्स, यानी टॉडलर्स की बात कर रहे हैं। अब ऐसा है ना कि ये क्यों हो रहा है, उसका कोर्स तो ये है ना कि हम बच्चों को कुछ नहीं दे पा रहे हैं ना, बच्चों को जो कंपनी चाहिए, बच्चों को फिजिकल एक्टिविटी चाहिए, आउटडोर गेम्स चाहिए, तो वो हम नहीं दे पा रहे हैं, हमारे पास टाइम नहीं है बच्चों के साथ स्पेंड करने के लिए, इसीलिए तो मोबाइल की तरफ जा रहा है। अभी मैं अपने नेफ्यू की ही बात करूं तो वो जब भी हमारे घर आता था, मतलब मेरी सिस्टर जो है वो वर्किंग है तो वो नानी के पास छोड़ के जाती है। अब नानी काम में बिजी रहती है, नानी को काम करना है, तो अल्टीमेटली बच्चे को खेलने वाला कोई नहीं है तो क्या चाहिए बच्चे को, फिर तो मोबाइल चाहिए, कुछ ना कुछ तो चाहिए, टीवी या मोबाइल चाहिए। अब उसने ये किया है कि एक लड़की जो है उसको एज अ केयर टेकर वहां पे रखा है, अब वो लड़की उसके साथ खेलती है, मोबाइल भी नहीं होता है, फिर भी वो इतना खुश है क्योंकि उसको खेलने वाला कोई मिल गया है ना साथ में। न्यूक्लियर फैमिली, एक ही बच्चा तो उसको कंपनी नहीं रहती है, और बच्चे को तो खेलना चाहिए, कुछ प्रोडक्टिव कुछ एक्टिविटी बच्चे को चाहिए, वो नहीं मिलती है, इसलिए फिर बच्चे जो है वो गेमिंग एडिक्शन की तरफ, मोबाइल की तरफ एडिक्टेड होते हैं। जी मैम सही है। गणेश सर, ऐश्वर्या मैम है सीनियर मोस्ट, तो उनसे कंक्लूजन करवा देते हैं। हाँ हाँ, एक मैं क्वेश्चन ढूंढ रहा हूँ, किसी ने और कोई क्वेश्चन पूछा है? नहीं, वो इट्स ओके मैम, सो आई रिक्वेस्ट डॉक्टर ऐश्वर्या मैम टू हैव कंक्लूडिंग रिमार्क्स। हेमंत सर भी है और नीलम गुप्ता मैम भी है। हाँ, हेमंत सर भी है। हाँ, गुड इवनिंग एवरीबॉडी। गुड इवनिंग मैम, मेरी आवाज आ रही है ठीक से? मैं वीडियो ऑन नहीं कर सकती हूँ। यस मैम, आवाज आ रही है। हाँ, अगर हेमंत सर है तो हेमंत सर को अगर कुछ कहना है तो उन्हें बोलने दीजिए प्लीज। हेमंत सर, आप कुछ शेयर करना चाहते हो? ओके मैम, हेलो। हाँ हाँ या जस्ट मिनट। नमस्ते इला मैडम, दिस इज डॉक्टर ऐश्वर्या फ्रॉम पुणे, और आपका लेक्चर मैंने अभी सुना, बहुत ही बढ़िया था। जो जो चीजें या रिसर्चेस आपने बताई वो सभी अच्छी ही थी, मतलब मुझे एक बात जो लगती है कि जैसे आपने अभी लास्ट में जो कहा आपके नेफ्यू के बारे में कि एंगेजमेंट, और दूसरी एक बात थी कि पेरेंट्स पहले के जमाने में जैसे हमारे माता पिता या हमारे पेरेंट्स थे, उसमें से एक ही, दोनों पेरेंट्स में से एक ही जो थे वो एंगेज रहते थे दिन भर बाहर के काम में, और अभी ऐसा है कि दोनों भी बाहर रहते हैं। तो अभी कोविड का अगर हम छोड़ दें तो फिर पेरेंट्स ही दिन भर बाहर रहते हैं, तो उनको खुद को टाइम देने के लिए, बच्चों को टाइम देने के लिए टाइम कम है, और फिर बाहर से आने के बाद जैसे एक पेरेंट अगर घर में है लेकिन बाहर आने के बाद जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जनरली जैसे घर का काम है या और कुछ है वो एक पेरेंट पे ज्यादा होती है, इन जनरली द मदर इज द पर्सन। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज अगर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो तो इसमें थोड़ा सा सोल्यूशन हो सकता है, ऐसा मुझे लगता है। और को पेरेंट्स को ज्यादा
अवेयर होना चाहिए कि आप अपने बच्चों को, ठीक है सेल्फी निकालना है निकालो, आप होटल में जाते हो पहली जो डिश आती है कोई खाना नहीं है पहले उसका फोटोग्राफ निकालना हो इंस्टाग्राम पे डालना है, लेकिन ये कितना फ्रिक्वेंटली, क्योंकि मेरी बेटी भी करती है, अगर हम कहीं रेस्टोरेंट में जाते हैं तो वो भी पहले डिश निकालेगी और अपने फ्रेंड्स को भेजेगी कि मैं क्या खा रही हूँ। तो ये एक हद तक ठीक है अगर बिल्कुल ही हम उसको कहेंगे कि नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप जब डेली सुबह शाम जब खाना खाते हो उस टाइम पे भी अगर आप बच्चे को मोबाइल देखना दे रहे हो या जैसे अभी वो कौन से भी एंड्रॉइड में स्क्रीन टाइम, जैसे अभी सर ने बोला था कि स्क्रीन टाइम, तो चेक करो आप, भले ही ये चेक मत करो कि उनका वो क्या देख रहे हैं, लेकिन कितना कितने टाइम तक दिन में वो अपना मोबाइल यूज कर रहे हैं, कितने बार अनलॉक कर रहे हैं, कौन से ऐप उन्होंने यूज की, क्योंकि आप उसको डिलीट नहीं कर सकते, बिकॉज दैट इज द बेस्ट एविडेंस व्हिच आई डू फॉर माय डॉटर। तो जब मैं दिन भर बाहर रहती हूँ तो मैं शाम को उसको पहले कहती है कि शो मी योर मोबाइल स्क्रीन टाइम, इफ इट इज बियॉन्ड, क्योंकि हमारा थोड़ा सा म्यूचुअल डिसीजन हुआ है कि इतना दिन में इतना है तो ठीक है, छुट्टी के दिन इतना है तो ठीक है, अगर उसके ऊपर आया तो अगले ही मिनट आपको मोबाइल उसको स्विच ऑफ करना है। आई डोंट नो एनीथिंग, यू डोंट नो एनीथिंग इन दिस वर्ल्ड दैट इज डिपेंडिंग ऑन यू राइट नाउ, सो दिस इज टू बी डन एट एनी कॉस्ट। तो जब तक वो हमारे हाथ में है, और आपने जैसे कहा कि उनको हमें कुछ एक्टिविटी देना है या कुछ चीजों के लिए उनका भी इंटरेस्ट बढ़ाना, जैसे रीडिंग, जैसे अगर मैं खुद करती हूँ उसको अगर करना है उससे करवाना है तो मुझे भी करना है थोड़ा सा, ये अपने को भी हैबिट लगाना पड़ेगा कि मुझे अगर लगता है कि नहीं उसने मोबाइल से अगर अपना इंटरेस्ट निकालना है तो मुझे भी निकालना पड़ेगा, दैट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बोथ पेरेंट्स, नॉट द सिंगल, सिर्फ फादर नहीं और सिर्फ मदर की नहीं। और एक बात सर ने कही थी कि काउंसलर या साइकोलॉजिस्ट, हाँ इसमें ना मन का खेल बहुत है, दैट इज व्हाई इट इज साइकोलॉजी। हम एक तो कंपैरिजन बहुत है, स्कूल में जब हम जाते हैं आजकल के जो बच्चे हैं उन हर एक बच्चे के पास मोबाइल है, अभी ये कोविड की वजह से तो होता ही है क्योंकि ऑनलाइन लेक्चर्स ही चल रहे थे, पेरेंट्स दोनों भी बाहर थे तो करना ही पड़ता था, लेकिन हर एक बच्चे में एक इनसिक्योरिटी बहुत हो गई है, उस इनसिक्योरिटी पे काम करना चाहिए ऐसा मुझे लगता है। कि सुबह उठते उठते मोबाइल चेक किया, जैसे आपने कहा कि आई एम मिसिंग समथिंग, तो ये एक इनसिक्योरिटी है, फियर है और मिसिंग, ये तीन चीजें अगर काम करेंगे तो दो दीज आर रियली वेरी डिफिकल्ट टू वर्क ऑन, बट यस आई थिंक होम एटमोसफियर इज द बेस्ट सोल्यूशन फॉर इट। आप अपने बच्चों को घर में जो कुछ आदतें लगाते हो या उनको कुछ बार डांट के और कुछ बार उसका इम्पोर्टेंस समझा के, ऐसा भी हो सकता है, तो इसमें सोल्यूशन जरूर निकल सकता है। और आपने, आपका लेक्चर बहुत ही अच्छा हुआ, बहुत ही प्रिसाइज हुआ बेसिकली, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। यस तो थैंक यू आपको, ग्रुप में तो आपका नाम देखते रहते हैं लेकिन आज आपको सुनने को भी मिला और एक अलग टॉपिक था तो सुनने को भी अच्छा रहा। अच्छा मैंने मेरे बेटी को भी बिठाया था, देखो सुनो इसको। Yes, so thank you so much. It was a great lecture. Thank you and congratulations. Thank you. Thank you, Aishwarya ma'am, and giving some good, nice suggestions. Please keep quiet. Thank you very much, ma'am. Aishwarya ma'am, you rightly said. Because as for a toddler psychology, whatever I know is that children don't obey you, they will follow you. अगर मैं ही सवेरे उठ के अगर मोबाइल देखता हूँ तो मेरा बच्चा अगर देखता है मोबाइल तो मैं उसको डांट नहीं सकता हूँ, वो कहेगा आप तो सवेरे उठ के पहले मोबाइल देखते हो तो मुझे भी देखना है। So actually, and thank you once again, ma'am, Ila ma'am, for highlighting this. अभी तो मेरी बेटी छोटी है पर जब वो मोबाइल, मैं मोबाइल यूज करता हूँ ना तो मुझे मारती है। वेरी गुड।
Thank you very much, ma'am, for highlighting such a tender topic. And we must have to come forward, particularly not for रोग विज्ञान, मानस रोग विज्ञान एक नई फैकल्टी बनाते हैं, जिसमें हम कुछ लोग, नीलम बॉस ने डाला भी है चैट में कि एक मानस रोग विज्ञान का कुछ हो जाए, तो उसमें है, मैं हूँ, प्रशांत है, आप है, बाकी और भी लोग हैं, खांडल सर तो उसके महागुरु है ही मानस रोग के ऊपर, इसके ऊपर कुछ बनाते हैं मैम, और डेफिनेटली हमें आगे फायदा ही होगा। अभी टॉडलर साइकोलॉजी, एडोलसेंट साइकोलॉजी हुआ है, तो एक लेक्चर हम इसके ऊपर भी रखते हैं कि ओल्ड एज साइकोलॉजी के ऊपर, राइट, जो अभी मैं कर रहा हूँ, रिटायर्ड लोगों के ऊपर मैंने अभी एक आर्टिकल बनाया है, मराठी में पब्लिश होगा, तो मैं उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके डालता हूँ ग्रुप में। जरूर जरूर। यस मैम, थैंक यू वेरी मच मैम फॉर योर प्रिसाइज लेक्चर, जस्ट एंड on the behalf of president and secretary of academy of rupnidan and with the permission of today's speaker dr ila ma'am I conclude this lecture and thank you for joining all thank you very much thank you dr ganesh thank you dr prashant and thank you academy thank you so much